क्या गवाही है तुम्हारी? मेरी ये गवाही है कि बचपन से ही ना मेरा कान बहुत बहता था। तो फिर मैं जब थोड़ी बड़ी हुई ना तो मेरी मम्मी ने डॉक्टर के पास लेके गए, तो डॉक्टर बोले कि ऑपरेशन करना पड़ेगा क्योंकि कान में होल हो गया है। तो फिर मेरी मम्मी के पास पैसे नहीं थे, तो मेरी मम्मी बोली कि ना ठीक है अभी रहने दो। फिर मैं बड़ी हो गई तो भी बहुत बहता था, मतलब थोड़ा भी एकदम रहा नहीं जाता था, एकदम से बहता रहता था, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। तभी मैं प्रभु में नहीं आई थी। फिर अभी 1 साल पहले मैं प्रभु में आई, तो मैंने प्रभु को बहुत दिल से माना है। पिछले संडे में यहाँ पर आई, मेरी मम्मी आई है 4-5 बार, तो मेरी मम्मी आई तो मैं बोली कि मम्मी मैं भी चलूँगी। तो पिछले संडे में आई थी तो मैंने ना लिख के उधर दिया था प्रभु के चरण। पिछले रविवार के दिन संडे को तुम यहाँ पहली बार आ गई, तुम्हारी मम्मी यहाँ पे 4-5 बार प्रार्थना में आ चुकी है और उस समय पे तुमने प्रार्थना बिनती लेकर बिनती पेटी में डाल दी। और मैंने बिनती पेट में डाल दी और सिस्टर जी ने प्रार्थना की है कि जिनको भी बीमारी है वो जगह पे हाथ रखो। तो मैंने ऐसे रखा हाथ, मैंने बोला प्रभु आप ही मुझे चंगा करेंगे, मुझे विश्वास है कुछ भी मुझे कोई नहीं कर सकता है। तो मैंने ऐसे पूरे विश्वास के साथ ऐसे हाथ रखा और सिस्टर ने जब भी प्रेयर किया तभी कान में से एक जोर से आवाज़ आया। मैंने बोला प्रभु मुझे विश्वास, आप मुझे चंगा करके रहोगे, मैं किसी के भरोसे पे नहीं हूँ, मैं आपके पूरे भरोसे पे हूँ। तो फिर वैसे ही मैं घर पे गई और मुझे ना मतलब थोड़ा भी पानी पी लो ठंडा या थोड़ा भी कुछ भी काम कर लो तो मुझे हमेशा कान बहता था। इस बार मुझे इतना सर्दी खांसी हुआ पर प्रभु के महिमा से मुझे मेरा थोड़ा भी कान नहीं बहा, प्रभु ने मुझे पूर्ण रूप से चंगा कर दिया। मैं प्रभु को बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। आपकी बेटी बचपन से ही, मतलब कितने साल की थी तभी उसको ये समस्या थी? जन्म से ही थे। जन्म से ही? ये अभी कितने साल की है? अभी 21 साल की है। 21 साल की है और जन्म से ही उसका कान बहता था, ये दाहिना क्या? हाँ, तो बोले डॉक्टर के पास लेके गई, छोटी थी तभी, तो डॉक्टर बोले जो इसको 15-16 साल के बाद इसको ऑपरेशन करना पड़ेगा। तो मेरे पास तो पैसा था नहीं, तो मैं ऑपरेशन नहीं कराई। प्रभु में आए तो मैं बोली तू जा उधर कान का लिख के उसमें डालना, तेरा कान ठीक हो जाएगा। प्रभु गए रविवार को पहली बार ये यहाँ पर आ गई? हाँ, मैं 3-4 बार आई हूँ इधर। तो उस समय पर जब तुमने विश्वास से, जब सिस्टर की यहाँ पर चंगाई की प्रार्थना शुरू थी तभी विश्वास से कान के ऊपर हाथ रखा और जोर से तुम्हारे कान पर आवाज आई? हाँ, जोर से आवाज़ आई और उस समय तुमने ऐसा पूरा विश्वास रखा कि प्रभु आज मुझे जरूर चंगा करेगा। करेंगे। हाँ, और तब से अभी 1 सप्ताह हो गया है, कान से बिल्कुल भी पानी नहीं आता? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जन्म की तकलीफ प्रभु यीशु मसीह ने पूरी तरह से निकाल दी, अभी उस कान की समस्या पूरी तरह से नष्ट हो गई है। हाँ, और तुमने बताया कि तुमको जब कभी सर्दी होती थी तभी कान से ज्यादा मवाद आता था। हाँ, बहुत ज़्यादा बहने लगता था, मैं बहुत परेशान हो गई थी। पर मेरे प्रभु है ना सब कुछ ठीक कर देते, मुझे भी चंगा कर दिए, मुझे पूरा उन पर विश्वास है। प्रभु के ऊपर विश्वास के ही द्वारा प्रभु ने जन्म के जो समस्या थी, कान से मवाद आना बहना, वो समस्या पूरी तरह से निकाल दी है। इसलिए जोर से तालियां बजाकर प्रभु यीशु को धन्यवाद दीजिए।